हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले एक सरप्राइज गोकू एक इंसेक्ट है गोकू का। हम लोग उसको अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो गाइज आप देख सकते हैं मैं खोलने जा रहा हूँ। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, आपके लिए मैं ये सब वीडियो लाता हूँ और आपके लिए करता हूँ। लाइक करिए, प्लीज़ लाइक करिए। ये बहुत टाइट है गाइस, मैं आपके लिए कर रहा हूँ ये सब। तो लाइक करो, हाँ गाइस, सब्सक्राइब करो, शेयर करो गाइस, प्लीज़ करो यार, प्लीज़ करो गाइस, सब्सक्राइब करो। इसको मैं खोलने जा रहा हूँ, सिर्फ आप लोग के लिए सब करता हूँ मैं। और ये बहुत टाइट है, सब टेप है लगा के देते हो लोग। अंदर है कुछ। तो गाइस ये खुल चुका है। इधर उसके बाद एक पेपर भी है दिया गया हमको। ये क्या है, ये इसको साइड में रखते 2 मिनट के लिए। इसके साथ थैंक यू मैसी ओरिजिनल का है, और लोग ने थैंक यू दिया हमको, देख सकते हैं, थैंक यू। तो अभी इसको अनबॉक्स करते हैं। देख सकते हैं क्या मस्त दिख रहा है। वाओ, वाओ गाइस, गोकू इंसेक्ट अल्ट्रा इंस्टिक गाइस। ये आपको ख़रीदना है तो आप देख सकते हैं अमेज़ॉन पे 874 रुपीज़ का मिल रहा है गाइस। आप देख सकते हैं ये बड़ा है थोड़ा। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप देख लेना इसकी लिंक। और आप उधर से उसको ना वो कर सकते हैं, मैं शेयर कर रहा हूँ आपको, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। बाय।